सर्दियों के दिन में चेस्ट कंजेशन की प्रॉब्लम, थ्रोट इन्फेक्शन, कफ, कोल्ड ये काफ़ी तेज़ी से बढ़ने लगता है, जिससे लोग परेशान हो जाते हैं और तरह तरह के एंटीबायोटिक मेडिसिन का यूज़ करते हैं। हर्बल तरीके से इसे तुरंत ठीक किया जा सकता है और इसमें आराम लाया जा सकता है। काफ़ी प्राचीन तरीका है। पान की पत्ती, जिसे कि मैजिकल लिप्स के नाम से भी जानते हैं, इसमें 3 से 4 काली मिर्च, 1 इलायची, 1 लौंग और उसमें ½ इंच अदरक का टुकड़ा और 1 चम्मच हनी को लेकर आप इसे दिन में 2 से 3 बार लीजिए। इसे धीरे धीरे ½ एन आवर तक चबाइए। आपको 2 दिन में काफ़ी आराम आएगा, थ्रोट इन्फेक्शन ठीक हो जाएगा, गले के पेन में भी आराम आ